लेकर बाकी आप भी नहीं दे रहे आप भी तो कुछ भी नहीं दे रहे खाली घर तोड़ रहे आपको यहाँ ऐसी रास्ता निकालना है कोई दिक्कत नहीं आप रास्ता निकालिए बहुत अच्छा काम है आप रोड निकालिए लेकिन इनको मुआवजा दीजिए ये मुआवजे के हकदार है पैतीस पैतीस साल से दे रहे नीचे का रोड है जो ज्योति ज्योति होटल के सामने से जो रोड गया हुआ है जो नीचे जो नैरो रोड आपने बताया जो वहाँ पे जो है वो इनकी दाल वहाँ पे गलती नहीं है नमस्कार मी मराठीमध्ये आपलं स्वागत आहे आज आपण आलेलो आहोत कोंडवा खुर्द सर्वे नंबर बावन या ठिकाणी जसं आपल्याला माहित आहे की काही दिवसापूर्वी काही राजकीय पक्षाचे जे कार्यकर्ते आणि लिडर होते त्यांनी जो आहे डी पी रस्ता कोंडव्याच्या ट्राफिकचा मुद्दा घेऊन डीपी रस्ता ओपन करण्याची मागणी केली होती आणि उपोषणही केलं होतं परंतु याचा जो परिणाम आहे ते गोरगरिबांना भोगावं लागतंय असं नागरिकांचं मत आहे तर आपल्यासोबत मावशी आहे तर काय सांगाल मावशी रस्ता उघड होतोय लोकांनाच याचा फायदा होणार आहे पण तुम्हाला काय म्हणणार आहे आमचं काय म्हणणं आहे हो द्या फायदे पण आम्हाला घर काहीतरी द्या ना, ना गरीबांनी लेकर बाळ घेऊन कुठं जायचं आम्ही आता इतक्या वर्ष झालं आम्हाला पस्तीस वर्ष झाला जागा घेऊन आम्ही जाऊ शकतो ना आम्हाला काहीतरी द्या आम्ही डॉक्युमेंट राहण्याने दिल्याने जितके डॉक्युमेंट दिले तेवढे मी देते तर तुम्ही आता राहतायत तर आता हे तोडायला येत आहेत कॉर्पोरेशन वाले तर तुम्हाला काय सांगितलं काय तुम्हाला घर देणार पैसे देणार काय म्हणले म्हणले आम्ही जेव्हा तोडाईन तो आम्ही ऑफिसमध्ये बोलू घर देऊ काहीतरी देऊ म्हणले होते आबी नाही दे रे आबी तर कुठे रे खाली घर तोड रे तर काय तुमची मागणी काय सर आम्हाला घर तरी देणार पैसा तरी द्या आमचं एवढी मागणी आहे तो आम्ही हाटू तो नाव हटणार आम्ही बघा राहायला बघा किती वर्ष पस्तीस झाले मला खाला काय तकलीफ गेली माझं हे म्हणणं आहे का हे लोक आले होते सगळ्यांनी वोटिंग घेतलं आणि म्हणले का आम्ही तुम्हाला नहीं जते घर देणार आणि नाहीतर पैसे देणार जे घराला हात नाही लावणार ह्यांना सांगितलं मी तर काही नाही माझं पण हे मी आलेले इथे तर काय केलं नाही परत बोरजोळ आले फटाफट तोडायला लागले असं काय नोटीस बिटीस दिले काय दिलं नोटीस पण हे लोक सरकार या संदर्भात बोलण्यासाठी आपल्यासोबत काशीफ सय्यद आहेत जे राष्ट्रवादी काँग्रेस शरदचंद्र पवार पक्षाचे नेते आहेत यांचा काय मनोगता यांची काय भावना ते जाणून घेऊया ये मैं अभी यहाँ पे खड़ा हूँ सर्वे नंबर बावन गली नंबर तीस में जहाँ पे ये कुछ घर आप दिखाया आपने यहाँ पे घर बने हुए हैं और ये कुछ डीपी रोड का यहाँ से सेंक्शन किया हुआ है डीपी रोड जो है और इन लोगों को जो है यहाँ पे मुआवजे की मांग है जो कि ये डीपी रोड का मसला बहुत सालों से चल रहा है आज से, आज का मसला नहीं नहीं है है ये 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 कोई नया नहीं है। ये तो अभी दो दिन पहले धरने पे बैठे एक स्क्रिप्टेड एक वो प्लानिंग करी गई इनको पता था कि दो दिन के बाद यहाँ पे काम चालू होने वाला है तो यहाँ पे धरने पे बैठे लोगों को दिखाओगे हम धरने पे बैठे हैं करके ये काम स्टार्ट हुआ सर कॉरपोरेशन में तुम स्टेट गवर्नमेंट में तुम सेंट्रल गवर्नमेंट में तुम तो तुमको धरने पे बैठने की क्या जरूरत है सरकार जब सब्जर्व आपकी है तो धरने पे आप बैठोगे कि अपोजिशन वाले बैठेंगे आप ही धरने पे बैठ रहे हो आपके अगर आपकी गवर्नमेंट नहीं आपका काम कर रही है आपका रेजिग्नेशन किधर है आपने इमीडिएट रिजाइन करना चाहिए आज अभी इलेक्शन आ रहा है तीन चार महीने में इलेक्शन है इलेक्शन आया है तो आपका डीपी रोड डीपी रोड ये कर रहे हैं ठीक है थीके? इतने इतने दिनों से ये मसला सबको तो पता है यहाँ पे घर है यहाँ पे पूरे आप देखो कितने छोटे छोटे बच्चे रहते हैं यहाँ पे आज पैतीस पैंतीस साल से यहाँ पे रह रहे हैं अगर आप इनको मुआवजा नहीं देंगे इनको घर नहीं देंगे कहाँ जाएंगे बारिश बूंदी की हालत है अच्छा आपको करना है डीपी रोड आप इनको पहले नोटिस दो इनको बिठाओ इनका जो भी मुआवजा है वो पूरा करिए और ये पहले तो आप ये बारिश में मत करिए आप ये इलेक्शन की गड़बड़ में बारिश नहीं देख रहे कुछ नहीं दे रहे दो दिन से आधी तूफान जैसी बारिश चल रही है आधा पूना बाढ़ में डूब गया है और आप यहाँ पे कार्रवाई करने आए हैं कहाँ जाएंगे छोटे छोटे बच्चे जो आप किधर जाएंगे रहने के लिए और मैं मैं ये अल्टीमेटम भी दे रहा हूँ कि आपने जो धरना किया था वो स्क्रिप्टेड था वो दिखावा था अगर हम धरने पे बैठेंगे तो हटेंगे नहीं तो हमको उस पर मजबूर मत करो हम चार पांच दिन इंतजार करेंगे इनका क्या है सॉल्यूशन नहीं निकलता है तो हम पूरी ताकत के साथ धरने पे बैठेंगे हम ज्योति तो और जैसा इसमें एक महत्व का मुद्दा है, खोला खोला है इसमें ट्रैफिक जाम और ट्रैफिक जाम के लिए अगर आप देखें तो जो मेन रोड ट्रैफिक जाम होता है तो वहां पर एक पॉलिटिकल पार्टी का ऑफिस भी है और नेता का ऑफिस है लेकिन वहां पर नैरो रोड हो जाता है तो वहां पर अगर वहाँ पर अगर वो रास्ता वाइडिंग करे रोड वाइडिंग करे तो बहुत सारा सॉल्व होता है तो नीचे का रोड है जो जो ज्योति ज्योति होटल के सामने से रोड गया हुआ है अगर आप वहाँ पे जो बता रहे हैं कि लोगों के ऑफिस है नैरो रोड है तो वहाँ पे मोस्टली जो है बड़े बड़े लोग उद्योगपति लोग रहते हैं बड़े बड़े नेता लीडर्स रहते हैं तो इसके वजह से वो उन अमीर लोगों पे कोई कार्रवाई नहीं कर रहे कि उनकी रोड वहाँ पे रोड बड़ा करे वहाँ भी रोड अगर बड़ा करेंगे तो बहुत से सोल्यूशन वहां से हो जाते हैं जो नीचे जो नैरो रोड आपने बताया जो वहाँ पे जो है वो इनकी दाल वहाँ पे गलती नहीं है वो उद्योगपतियों को नहीं दबा रहे हैं क्योंकि सब एक साथ है सब इनका बिजनेस चलता है साथ में यहाँ पे गरीब लोगों को जो है परेशान कर रहे हैं दबा रहे हैं अगर आपको यहाँ से रास्ता निकालना है कोई दिक्कत नहीं आप रास्ता निकालिए बहुत अच्छा काम है आप रोड निकालिए लेकिन इनको मुआवजा दीजिए ये मुआवजे के हकदार है पैंतीस पैंतीस साल से दे रहे कोई ऐसा नहीं छह महीना साल भर यहाँ पे रहा है और आके इस पे ये कर रहा है अच्छा इसकी जो सात बारह है जो यहाँ पे वो सात बारह जो ये रोड का है वो भी हम लोग अभी इंशाल्लाह निकालेंगे सात बारह किसके नाम पे क्या है कि ये इन दिनों में किसी ना किसी के नाम पे ट्रांसफर हुआ है साथ बारह कोई गड़बड़ी तो नहीं हुई है ऐसा बड़ा ट्रांसफर किया गया है कोई उद्योगपति के नाम पे और वो उसका मुआवजा वहां पे जाने वाला है और ये ऐसा नहीं चलने वाला है इनको खुली तरह से हम बताते हैं कि इस तरह से नहीं चलने वाला है अगर ये सोच रहे हैं कि कोई रोकने वाला कोई टोकने वाला नहीं है तो काशिफ सैयद ये गरीबों के साथ में खड़ा हुआ है खड़ा था खड़ा है और खड़ा रहेगा जस आपण बघितलं काशिफ सय्यद साहेबांनी एक महत्त्वाचा मुद्दा या ठिकाणी मांडला आहे की जो आहे ज्योती रेस्टॉरंट कडे जो जाणारा रस्ता आहे तिथे मोठमोठे उद्योगपत्यांचे जे आहे दुकानं आहेत तिथे खूप नॅरो रोड होतो आणि नेमकाच त्या ठिकाणी ने ट्रॅफिक जाम होतो तो जो रस्ता आहे जो मोठा केला अतिक्रमण काढलं तर तिथे पन्नास टक्के जवळपास प्रॉब्लेम सॉल्व होईल असं काशिफ सय्यद यांचं मत आहे आणि तिथे उद्योगपतींकडे यांचे हिंदीमध्ये त्यांनी म्हटलं की पास इनकी दाल नाही गलती गरीबो दबाने का इनका काम हो रहा आहे असा आरोप काशीप सय्यद यांनी केले याच्यावर सरकार काय निर्णय घेणार का तिकडे ज्या प्रकारे इथे अतिक्रमण काढला जातोय घरं काढली जाते तसा तिकडे अतिक्रमण सरकार काढणार का याच्याकडे मी मराठीचा लक्ष लागून राहील मी आजार कादरी मी मराठी पुणे